रहीम मोबाइल टेक्निक चैनल में खुशाम देते हैं। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो टाइमिंग चेन के हवाले से। अक्सर ऐसा होता है कि जो हम बाइक में टाइमिंग चेन डलवाते हैं तो वो कुछ टाइम के बाद चलती है, महीना डेढ़ महीना, उसके बाद वो आवाज़ करना शुरू कर देती है। तो उसमें क्या फ़ाल्ट होता है? असल में आजकल ये कंप्लेन बहुत ज़्यादा आ रही है, तो इसमें क्या फ़ाल्ट होता है ये सारी डिटेल इस वीडियो में बताऊँगा, और कौन सी टाइमिंग चेन इस्तेमाल करनी चाहिए ये सारी डिटेल भी इस वीडियो में बताऊँगा। तो चलते हैं बाइक की तरफ। तो ये वो बाइक है, इसका हमने टाइमिंग चेन का जो है ये खोल लिया है, टाइमिंग चेन का कवर खोल लिया है, टाइमिंग चेन की गरारी निकाल ली है। लेकिन इसमें अभी कुछ दिन पहले ही इन्होंने टाइमिंग चेन डलवाई थी, तो टाइमिंग चेन काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रही है। तो ये क्यों आवाज़ कर रही है, इसकी हम ये प्लेट वगैरह खोलते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएँगे। तो ये हमने प्लेट वगैरह खोल ली है। ये इसका छोटा रूलर लगा हुआ है, ये इसका बड़े रूलर का बोल्ट होता है, ये हमने लूज़ कर लिया है। इसको थोड़ा सा और लूज़ करते, फिर इसको खोलते। इस बोल्ट को हमने लूज़ कर लिया है, इसको हम खोल के देखते हैं। ये हमने खोल लिया है। छोटा रूलर हम निकालेंगे। देखिए, छोटे रूलर की भी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, देख सकते हैं ये बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। ये कुछ टाइम में ही ख़त्म क्यों हो गया ये भी हम देखेंगे। बाकी हम इसकी टाइमिंग चेन को बाहर निकालते। ओहो, ये देख सकते हैं, ये बड़ा रूलर जो है बिल्कुल टूट चुका है। टाइमिंग चेन में अंदर फंस चुकी है पूरी तरह से। मैं इसको निकालने की कोशिश करता हूँ। ये अंदर फंस चुकी है बहुत। दोस्तों, ये फंस चुकी है, इसके लिए हमें इसका हेड खोलना पड़ेगा। खोल के हम इसको दिखाएंगे। तो इसका हम हेड उतार दें। कार्बोरेटर वगैरह सब हमने खोल लिया है, हेड के नट भी खोल दिया, सिलेंसर वगैरह सब खोल दिया है। हेड को हम उतार के ये देखें, ये बिल्कुल इसके टुकड़े हुए यहाँ से देखें। ये देखें, ये देखें, ये बिल्कुल टुकड़े अंदर फंसे हुए। ये देखें, ये देखें, ये बिल्कुल टुकड़े टुकड़े हुआ है। ये देखें दोस्तों, ये रूलर बिल्कुल टुकड़े टुकड़े हुआ है। ये देखें, ये बिल्कुल भी आप अगर हल्की क्वालिटी का अगर इस्तेमाल करेंगे तो बिल्कुल इसमें यही होगा। ये बिल्कुल, अगर आपने रूलर वगैरह इस्तेमाल करने है, टाइमिंग चेन इस्तेमाल करनी है, तो आप किसी अच्छी ब्रांड का इस्तेमाल करें। एटलेक्स होंडा का इस्तेमाल कर ले तो वो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन ये देखिए, तकरीबन डेढ़ महीने पहले इन्होंने ये रूलर टाइमिंग चेन वगैरह डलवाई है, तो मेरे ख्याल से ये टाइमिंग चेन भी अब चलेगी नहीं। इसमें रूलर वगैरह भी ख़त्म हो गया है। देखें, छोटा रूलर भी काफ़ी बुरा हो गया है। देखें इसके, देखें ये दांत से बन गए, काफ़ी ख़त्म कंडीशन का हो गया है। ये देख सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छी कंपनी का डला हुआ है, जो आजकल सबसे ज़्यादा कंपनी चल रही है। मैं इसका नाम नहीं लूँगा, लेकिन बदनामी वाली बात होती है फिर वो। तो काफ़ी अच्छी ब्रांड का लगा हुआ, लेकिन ये एटलेक्स होंडा का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर है। देखें, ये बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं। इनके पैसे पहले 700-800 रुपये समझो लगे होंगे, ये ज़ाया हो गए। तो एक ही दफ़ा आप तकरीबन अच्छी क्वालिटी के लगा देते हो तो ज़्यादा बेहतर होंगे। ये देखें, ये रूलर, असल में ये रूलर जो होता है ये हीट प्रूफ नहीं होता है। इसका जो मटेरियल होता है ये हीट प्रूफ नहीं होता है। जब बाइक गर्म होती है तो ये बिल्कुल ख़त्म हो जाते। तो ये ख़त्म हो जाते, मतलब कि आपने बिल्कुल लो क्वालिटी के नहीं लगाने, अच्छे वाले लगाने। देखें, इसमें आपका पैसा नुकसान हो सकता है किसी। तो ये एटलेक्स होंडा की दाल है। बाकी ये सब एटलेक्स होंडा के दाल के हम फिटिंग करेंगे इंशाल्लाह। ये कंप्लेंट नहीं आएगी। इसको हम अच्छी तरह साफ़ सूफ करते हैं, उसके बाद उसको फिटिंग करेंगे। तो ये इसका तरीका होता है। ये मैंने छोटी सी वीडियो बनाई है। वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। बताएं वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।